राजस्थान में कुछ बच्चों की सेहत बिगड़ने का मामला सामने आ रहा है और कुछ बच्चों की मौत भी हो चुकी है, जिसकी वजह खांसी की सिरप बताई जा रही है। देखा जा रहा है कि सिरप का प्रयोग करने वाले बच्चों को गुर्दे की समस्या और बेहोश होने जैसे लक्षण दिख रहे हैं। सरकार ने अब तक डेक्स्ट्रोमेथार्पेन नाम की दवा पर रोक लगाई जा चुकी है और कंपनियों पर भी जांच चल रही है। इस दवा में डीईजी यानी डाइथिलेन ग्लाइकोल पाए जाने की आशंका है, जो बच्चों के गुर्दों को नुकसान पहुंचा सकती है। अगर आपका बच्चा खांस रहा है तो बिना डॉक्टर की सलाह के कोई दवाई न पिलाएं। अगर हल्की सी खांसी हो रही है तो आप उसको सादा गर्म पानी पिला सकते हैं और बाकी आप डॉक्टर की सलाह लीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर माँ बाप अपने बच्चों के लिए सावधान हो सके।